हेलो व्यूअर्स, आई वेलकम यू ऑल टू माय चैनल फॉर इंडिया लवर्स। यह चैनल समर्पित है भारत प्रेमियों के लिए। वे सभी लोग जो भारत के इतिहास को जानना चाहते हैं, इसके वर्तमान को समझना चाहते हैं और इसके मंगलमय भविष्य की कामना करते हुए उसका अनुमान लगाना चाहते हैं, उन सभी का इस चैनल में स्वागत है। साथ ही साथ ये चैनल उन लोगों के लिए भी मददगार साबित हो सकता है जो किसी न किसी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के टॉपिक से, जिसका नाम है लिम्फेटिक फाइलेरिसिस। लिम्फेटिक फाइलेरिसिस एक ऐसा रोग है जिसमें पेशेंट के लिम्स में, स्पेशली उसकी लेग्स में हैवी स्वेलिंग आ जाती है। क्या हुआ? चौंक गए? आप सोच रहे होंगे कि देश के बारे में बात करते करते अचानक ही मैं एक भयंकर बीमारी के बारे में क्यों बात करने लगी। दरअसल एक देश बनता है अपने लोगों से। उन लोगों का स्वस्थ होना और शिक्षित होना ही देश की मजबूती का आधार है। इसीलिए देश को रोगमुक्त करना राष्ट्रहित का कार्य है। तो चलिए वापस चलते हैं अपने टॉपिक पर। लिम्फेटिक फाइलेरिसिस को एलिफेंटियासिस या हाथी पांव भी कहते हैं। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि इस डिसीज में पेशेंट के पांव में इतनी ज़्यादा स्वेलिंग हो जाती है कि उसे हाथी के पांव से कंपेयर किया जा सकता है। ये डिसीज मेनली प्रिवेलेंट है ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल कंट्रीज में। मेनली इसका एग्जिस्टेंस एशिया और अफ्रीका की कंट्रीज में है। इसके अलावा कई सब ट्रॉपिकल कंट्रीज हैं जिसमें वेस्टर्न पैसिफिक और कैरिबियन आइलैंड के कुछ पार्ट्स हैं। इसके होने का सबसे बड़ा कारण एक पैरासिटिक वर्म है जिसे नेमाटोड या राउंड वर्म भी कहते हैं। इसकी 3 स्पीसीज हैं जो लिम्फेटिक फाइलेरिसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। ये इमेज एक राउंड वर्म की है। देखिए ये कैसे इसने अपनी बॉडी की शेप को एक राउंड फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया है। और जो 3 स्पीसीज इस डिसीजेस के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं वो हैं वुचीरिया बैंक्रॉफ्टी, ब्रूजिया मलाई एंड ब्रूजिया तिमोरी। ये एक माइक्रोस्कोपिक इमेज है वुचीरिया बैंक्रॉफ्टी की, और ये जो स्पीसीज है ये 90% से भी ज़्यादा केसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इन राउंड वर्म्स को कैरी करने वाले वेक्टर मॉस्किटोज हैं। जी हाँ, एक मच्छर सिमिलर टू मलेरिया और डेंगू, ये डिसीज भी एक मॉस्किटो की बाइट से हो सकती है। इसकी भी 3 स्पीसीज हैं जो कि नेमाटोड्स को यानी कि राउंड वर्म्स को कैरी करती हैं। क्यूलेक्स नाम की जो स्पीसीज है मॉस्किटो की, ये अर्बन और सब अर्बन एरियाज में इस डिसीज को कॉज करती है। इसी तरह एनोफेलिस स्पीसीज रूरल एरियाज में और पैसिफिक आइलैंड वाली कंट्रीज में एडीज मच्छर की स्पीसीज लिम्फेटिक फाइलेरिसिस को कैरी करती है। आगे देखते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में। सबसे खास सिम्टम तो पहले ही हम डिस्कस कर चुके हैं, जिसके कारण इसका नाम पड़ा है, जो कि पैरों में है स्वेलिंग। इसी के अलावा कुछ और ऑर्गन्स में जैसे कि आर्म्स में, जेनिटल्स में भी स्वेलिंग हो सकती है और इन सिम्टम्स के अपीयर होने में सालों लग सकते हैं। इसके अलावा कुछ और सिम्टम्स हैं जैसे कि बुखार आना, कपकपी होना और बॉडी पार्ट्स में स्टिफनेस होना, त्वचा का टाइट होना और स्वॉलिंग वाले पार्ट्स में पेन होना। ये देखिए आप इस इमेज में देख सकते हैं कि इसमें कितनी ज़्यादा लेग्स में स्वेलिंग आ रखी है और यही स्वेलिंग आगे चलकर डिसेबिलिटी का रूप ले लेती है। इंडिया में कम से कम 2 करोड़ 30 लाख लोग ऐसे हैं जिन्हें लिम्फेटिक फाइलेरिसिस की वजह से डिसेबिलिटी का सामना करना पड़ रहा है। आइए देखते हैं कि ये डिसीज ट्रांसमिट कैसे होती है। सबसे पहले इस इमेज में देखिए कि एक हेल्दी पर्सन को एक मॉस्किटो ने बाइट किया। अब इस बाइट के थ्रू उस मॉस्किटो ने उस हेल्दी पर्सन के ब्लड में फाइलेरियल वर्म्स को रिलीज कर दिया। अब ब्लड से होकर ये फाइलेरियल वर्म्स उस हेल्दी पर्सन के लिम्फ नोड्स में पहुंचते हैं और वहाँ मेल और फीमेल वर्म्स एक नेटवर्क बनाते हैं। उसके बाद वो उस पेशेंट के ब्लड में आगे बेबी वर्म्स यानी फाइलेरियल वर्म्स को फिर रिलीज करते हैं। इस तरह ब्लड के थ्रू होते हुए ये सिम्टम्स अपीयर होने के बाद ये जब उस इन्फेक्टेड पर्सन को कोई मॉस्किटो फिर से बाइट करता है तो वो अपने साथ उन वर्म्स को कैरी करके ले जाता है और अब जब भी वो किसी हेल्दी पर्सन को बाइट करेगा तो ये डिसीज फर्दर प्रोपेगेट होगी। इस तरह से ये डिसीज ट्रांसमिट होती है। इसीलिए हम इसे लिम्फेटिक फाइलेरिसिस कहते हैं, क्योंकि ये लिम्फ नोड्स को अफेक्ट करती है और फाइलेरियल वर्म्स के थ्रू फैलती है। आगे चलते हैं डिसीज की डायग्नोसिस की तरफ। कैसे इसका पता लगाया जाता है? एक तरीका है ब्लड टेस्ट का। पेशेंट के ब्लड सैंपल को रात के समय कलेक्ट किया जाता है, क्योंकि वर्म्स नॉक्टर्नल पीरियोडिसिटी शो करते हैं, मतलब कि वो रात को एक्टिव होते हैं, इसलिए उन्हें विजुलाइज करना आसान होता है। तो ब्लड का सैंपल रात को कलेक्ट किया जाता है। ये इस डायग्नोसिस की एक लिमिटेशन है
और सैंपल को माइक्रोस्कोपिकली ऑब्जर्व किया जाता है, देखा जाता है कि उसमें फाइलेरियल वर्म्स एग्जिस्ट करते हैं या नहीं। दूसरा तरीका है जो कि इस टेस्ट से ज़्यादा एक्यूरेट है, वो है सीरम टेस्ट का। अब सीरम में एंटीबॉडीज़ का डिटेक्शन किया जाता है। इस तरीके से इन दो मेथड से लिम्फेटिक फाइलेरिसिस का डायग्नोसिस होता है। अब आगे देखते हैं इसका ट्रीटमेंट इसका वेल रिकमेंडेड है WHO के द्वारा, जिसमें 3 ड्रग्स का कॉम्बिनेशन दिया जाता है, जिसे हम ट्रिपल ड्रग थेरेपी भी कहते हैं। ये 3 ड्रग्स हैं, आइवरमेक्टिन, DEC यानी कि डाईइथाइल कार्बामाजिन और एल्बेंडाजोल। इन तीनों मेडिसिन के इनिशियल्स की वजह से इस ट्रीटमेंट को IDA भी कहते हैं, मतलब आइवरमेक्टिन, DEC एंड एल्बेंडाजोल। तो इस डिसीज का ट्रीटमेंट तो इस ट्रिपल ड्रग थेरेपी से हो जाता है, जिसे IDA भी कहते हैं, पर बेहतर है कि इसका बचाव किया जाए, और उसके लिए सबसे ज़रूरी है सैनिटेशन स्टैंडर्ड्स को हाई रखना, मतलब सफाई रखना। ग्लोबली बहुत सारे एफर्ट्स किए जा रहे हैं हाथी पाँव को दूर करने के लिए। WHO की भी रिकमेंडेशंस हैं, जिनमें से अभी हमने ट्रिपल ड्रग थेरेपी की बात की है। इसके अलावा ओवरऑल स्ट्रेटजी 2 भागों में बटी हुई है, जिसका पहला कंपोनेंट है कि हमें डिसीज़ की इन्फेक्शन को स्प्रेड होने से रोकना है, और दूसरा है पेशेंट की सफरिंग्स को दूर करना, यानी कि डिसेबिलिटी आगे बढ़ने से रोकना और मॉर्बिडिटी को मैनेज करना। ये 2 स्ट्रेटजीज़ हैं जिसे ग्लोबली फॉलो किया जा रहा है। इसके अलावा ग्लोबल टारगेट है सन 2020 तक लिम्फेटिक फाइलेरिसिस का एंड करना, लेकिन साथ ही साथ नेशनल टारगेट जो है हमने 2015 और 2017 के मिस कर दिए हैं। अब हमारा नया टारगेट है सन 2021। भारत में 2 करोड़ 30 लाख लोग ऐसे हैं जिन्हें लिम्फेटिक फाइलेरिसिस की वजह से डिसेबिलिटी का सामना करना पड़ रहा है। तो सवाल उठता है कि सरकार इसके लिए क्या काम कर रही है। सबसे पहले तो WHO की ट्विन स्ट्रेटजीज को फॉलो किया जा रहा है। कोशिश यही है कि डिसीज के इन्फेक्शन को बढ़ने से रोका जाए और पेशेंट की सफरिंग को कम किया जाए। इसी के चलते भारत ने 2 बार ही ग्लोबल अलायंस टू एलिमिनेट लिम्फेटिक फाइलेरिसिस की मीटिंग को भी होस्ट किया है। पहली मीटिंग 2002 में होस्ट की गई थी और दूसरी 2018 में। ये 10वीं मीटिंग थी GAELF की, जो कि न्यू दिल्ली में हुई थी। इसमें ये ट्रिपल ड्रग थेरेपी का प्लान रोल आउट किया गया था, और हाल ही में सन 2019 में नेशनल सिंपोजियम अरेंज किया गया है, जिसमें हमने अपना टारगेट 2021 को सेट किया है। इस टॉपिक का डिटेल टेक्स्ट रीड करने के लिए आप मेरे ब्लॉग को विजिट कर सकते हैं, जो है forindialovers.com, और इस आर्टिकल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, और आपके अपने ओपिनियंस मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। दिस इज कीर्ति बजाज साइनिंग ऑफ। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। जय हिंद, जय भारत।